નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે તમારું આજ રોજ એટલે કે તારીખ ત્રણ બે બે હજાર એકમ કસોટી દોસ્તો તમારા માટે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આપણી રાઈટ આન્સર ચેનલ લઈને આવી ગઈ છે દોસ્તો ધોરણ આઠ નો પ્રશ્ન બેંક કુલ અંક પચીસ દોસ્તો અને એક થી છ એમાં પહેલું જોઈએ દોસ્તો પરિચ્છેદ કો અંદર એવું છે કોઈ એક પરિચ્છેદ આપેલો છે એક ફકરો છે તમારે હિન્દીમાં એ આખો ફકરો વાંચી લેવાનો દોસ્તો હવે ઝડપથી આપણે નીચે જઈએ પ્રશ્ન તરફ કે નીચેથી ગઈ શબ્દો કે સમાનાર્થી શબ્દો કે પરિચ્છેદ મેસે ઢુંડીએ ઉપયોગ તો ઉપયોગનો તમે ફકરામાં વાંચશો તો તમને એનો સામાનાર્થી શબ્દ મળશે इस्तेमाल दोस्तों जी हाँ इस्तेमाल शब्द से अनेक ज्ञानी नु शब्द से तमने सामान अर्थी ज्ञानवान आ बनने ना शब्दों सामान अर्थी पकरम आपेला हाँ चे दोस्तों निरंतर अभ्यास शब्द का अर्थ स्पष्ट कीजिए फकरा नी अंदर तमे वांचो के निरंतर अभ्यास का जो अर्थ है वो स्पष्ट कीजिए तो एनो जवाब आपणे चर्चा कर लीए के निरंतर अभ्यास का अर्थ होता है कि सतत सतत और सतत और लगातार सतत और लगातार प्रयास या सीखने की लग, लगातार प्रयास या सीखने की अपनी जो धगस है, उसको हम निरंतर अभ्यास कहते है। दोस्तों रस्सी रगड़ने से कठोर पत्थर पर भी निशान बन जाते हैं इसका आशय क्या है इसका आशय है कि हमें हमारे प्रतिस्पर्धी जो भी हमारे इसका आशय क्या है कि हमारा प्रतिस्पर्धी जो भी है वो प्रतिस्पर्धी और मेहनत से भले ही कठिन हो परंतु हम अगर उच्च स्तर पर उच्च स्तर पर मेहनत करें तो हमें इसका अच्छा परिणाम मिलता है हम अपने जो जो भी हमारा जो लक्ष्य होता है हो, उस तक हम पहुंच जाते हैं किसी भी विषय में कुशलता कैसे प्राप्त करते हैं तो किसी भी विषय में कुशलता प्राप्त करने के लिए हमें निरंतर अभ्यास यानी कि सतत अभ्यास करना चाहिए दोस्तों उपयुक्त परिचय को योग्य शीर्षक दीजिए तो इसको हम दे सकते हैं निरंतर अभ्यास ज्ञान और कुशलता ऐसा कुछ हम दे सकते हैं आप आप भी अपने हिसाब से कुछ इसका योग्य जो भी शीर्षक आपको लगे वो आप दे सकते हैं विभाग दो दूसरा दु, दु, परिच्छेद है उसको सफलता के बारे में वो आप पूरा पढ़ लीजिए और इसके बारे में ना जवाब हो जवाबों पर चर्चा कर लिए दोस्तों प्रश्न छे इंसान सफलता कैसे प्राप्त करता है प्रश्न छे इंसान सफलता तो इंसान को सफलता प्राप्त करने के लिए श्रम यानी कि मेहनत श्रम करना पड़ता है कितना मेहनत और सल श्रम और मेहनत दोनों एक ही समानार्थी शब्द है उसके हिसाब से इंसान सफलता प्राप्त करता है पक्षियों को उड़ना क्यों सिखाया जाता है क्योंकि वह अपना पालन पोषण वह अपना पालन पोषण और अपने खाने पीने की जरूरियात को पूरी कर सके इसके लिए उसे उड़ना सिखाया जाता है मनुष्य श्रम से क्या क्या प्राप्त कर सकता है तो मनुष्य श्रम से सफलता बराबर पहला पहला जो वाक्य मैं सफलता सुविधा सुख सुविधा सुख प्राप्त कर सकता है रद्दी भी हाथ ना आना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है तो रद्दी भी हाथ ना आना इस मुहावरे का अर्थ होता है बिना मेहनत के कोई भी चीज सही तरीके से नहीं हो सकती अब मेहनत के बिना मुहावरे के बिना किसी भी मेहनत से कोई भी चीज हमें प्राप्त नहीं हो सकती परिच्छेद के लिए उचित शीर्षक हम ले दे सकते श्रम सफलता और मेहनत

इन सबका हमारे पर ऋण है माता का कर, माता का ऋण हमें क्यों अदा करना चाहिए क्योंकि माता हमें घर से जन्म देती है घर से जन्म देती है और हमें पाल पोस के बड़ा करती है इसलिए हमें उसका ऋण अदा करना चाहिए किस व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है तो मातृभाषा की सेवा मातृभाषा की सेवा में तत्पर रहना इस व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है किसे देशभक्त कहीं कहा नहीं जा सकता तो जो अपनी मातृभाषा का तिरस्कार करता है जो अपनी मातृभाषा का तिरस्कार करता है उसे देशभक्त कहा नहीं जा सकता इसको योग्य शीर्षक दो तो इसको देते हैं माता मातृभाषा और मातृभूमि ऐसा कुछ शीर्षक हम दे सकते हैं

हमारी जो भी चीजें है जो भी कीमती वो खत्म होती है और नष्ट हो जाती है आप बीजो सवाल जवाब बनसे प्राय बची शब्द लिखिए जंगल जंगल तो वन बहुत तो ज्यादा जंगल को नष्ट करने से क्या नष्ट हो सकता है तो जंगल को नष्ट करने से संभावित पौधा खाने की औषधियां ये सब नष्ट हो सकती है आप चौथो प्रश्न बनसे जवाब इस परिषद को उचित शीर्षक दीजिए तो आने आप कर के जंगल जैविक भंडार का घर इसको हम ऐसे शीर्षक दे सकते हैं प्रश्न नंबर पांच परिचित को पढ़कर एनो पांचमो फकरो ऐतिहासिक ग्रंथों में परोपकार के कौन कौन से उदाहरण है पहला प्रश्न जवाब दोस्तों आपने जो तमने फकड़ा महिला या या, दत्जी ने मानव कल्याण तथा असुरों के संहार के लिए अपना शरीर त्याग किया राजा सीवी ने पंडुक के प्राण की रक्षा के लिए अपना अंगदान किया महर्ष दयानंद ने विष मिलाकर प्राण लेने वाले अपने जगन्नाथ के प्राणों की रक्षा दे धन देकर की अः अपने पहला सवाल ना जवाब बन से सोस्तों आप बीजो प्रश्न वाँचिए ऋषि मुनियों ने हमें क्या सीख देते दी, सीख दी है ऋषि मुनियों ने हमें क्या सीख दी है तो ऋषि मुनियों ने हमें क्या सीख दी है कि हमें निराश सिर्ट, निराशो को आसरा दो दिन दुखियों और वृद्धों को शारीरिक और आर्थिक मदद करो भूखों भुखो, को भोजन करवाओ विद्वान हो तो विद्या का प्रचार कर समाज का उद्धार करो बीजो सवाल नवाब बनसे देश एवं स, समाज की उन्नति किस प्रकार होगी तो सभी अपने सामर्थ्य यहाँ तीजो सवाल जवाब और शक्ति के अनुसार परोपकार करते रहे समाज एवं देश की उन्नति होती रहेगी और वसुदेव कुटुम की भावना भी ફેલાઈ ગઈ વિલોમ આશ્રિત નો વિલોમ શબ્દ થાય સ્વતંત્ર અને પરોપકાર આપણે આપી શકીએ સમાજ કી ઉન્નતિ આગળ જોઈએ ક્યાં કોણ તપ કા ક્યો કહેશે પ્રશ્નો કે ઉત્તર અહીંયા દોસ્તો સવાલનો જવાબ છે डायरी के लिए हिंदी में कौन-कौन शब्दों -कौन का प्रयोग जो पण वीडियो ने जो मित्रों ने आप वीडियो गमे तो वीडियो ने लाइक करवानो भूलवानो नहीं और मित्रों साथे वेंचो शेयर करो सब्सक्राइब करो चैनल जे ने जेथी नवा-नवा वीडियो बने प्रोत्साहन मळतु रेड डायरी के लिए हिंदी में क्या कौन से शब्द दिए गए तो दयिनम दिन रोजनीसी और तीसरा एक शब्द आता है दैनिक ये तीन हमको डायरी के लिए दिए जाते है लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है तो इसका जवाब दोस्तों आप काव्य में पढ़ते हैं, तो आपको काव्य में इसका जवाब दिया गया है काव्यों ने अंदर आप जवाब हूँ तबने मोड़े कह दऊ कि लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है तो कुछ लोगों ने भगवान को मंदिर कुछ लोगों ने भगवान को मंदिर तो कुछ लोगों ने भगवान को मस्जिद में और कुछ लोगों ने अपने भगवान को गिरजाघर में बनाए रखा है एक ही भगवान को लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है और अलग अलग प्रकार से बांट लिया है बड़े लोगों के लक्षण क्या होते हैं तो बड़े लोगों के लक्षण क्या होते हैं तो अपना कर्तव्य निष्काम भाव से करना चाहिए अपने उद्देश्य के प्रति हमारी दृढ़ आस्था हो उसे पाने के लिए हमें कर्म में लगा रहना चाहिए और हमारे जीवन में श्रम सेवा सरलता विनम्रता और सादगी को आवश्यक है और बड़े लोगों के अंदर ये सब लक्षण देखे जाते है समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है तो समुद्र ने समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है ऐसा कोई अपने प्रश्न का जवाब बहुत बड़ा इसलिए हम आ, अपनी समावी नहीं सकिए तो अपने जवाब कहते समुद्र में बड़े जोर का तूफान आया है उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे वह जहर उगल रहा हो समुद्र से लहरें इस प्रकार उठ रही है जैसे वे मांझी की नाव को निकल जाएगी तूफानी समुद्र ऐसा लग रहा है जैसे उसका सामना कोई नहीं कर सकता सागर के ज्वार ने बड़ी कठिन परिस्थितियां पैदा कर दी है तूफानी समुद्र आज अपनी असीम शक्ति दिखाने पर तुला हुआ है इसकी लहरों ने उसे मनुष्य के पराजित करने की ठान ली है इस प्रकार समुद्र ने बड़ा रूप धारण कर दिया है पांचवा प्रश्न से चट्टानों की प्यास कैसे बुझाई जा सकती है तो चट्टानों का अर्थ है कि जो लोग भेदभाव के जुल्म सहन सहते पत्थर जैसे कठोर हो गए उन लोगों को हमको समानता का व्यवहार करना चाहिए जी हाँ दोस्तों समानता का व्यवहार और उन्हें अपने अपन अपनत्व प्रदान करना चाहिए इस प्रकार प्यार और शीतलता से हम उसकी प्यास बिछानी चाहिए अगर जो ये दोस्तों विभाग में किसने कभी हार नहीं मानी तो समुद्र के तूफानों से लड़, लड़कर मानव ने कभी हार नहीं मानी आज सिंधु क्या उगल रहा है तो आज सिंधु जहर उगल रहा है कभी साई किसे मानते हैं तो कबीर साई भगवान को मानते हैं कच्छ की शेयर के इकाई के लेखक कौन है तो हरेश धोलकिया जी इसके इकाई के लेखक है किसकी मुस्कान को कोई रोंद नहीं पाएगा तो आ, स्वतंत्र समानता के भाव फैलाने पर लोगों को परस्पर अपनत्व की खुशी होगी और जो भी इस चुल्क को और मुस्कान को कोई रोंद नहीं पाएगा अर्थात उन्हें नष्ट नहीं कर पाएगा दोस्तों अगर जी विभाग तरण मा इंदिरा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु किसे माना है तो इंदिरा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु शास्त्री जी को माना है कवि ने साई शब्द के प्रयोग किसके लिए किया है तो भगवान के लिए किया है आगे प्रश्न रहीम किसको बड़ा मानते हैं तो जो बड़ा होकर जो बड़ा होकर भी अपनी बड़ाई नहीं करता उसे रहीम जी बड़ा मानते हैं कवि के हृदय में आज क्या उठा है तो कवि के हृदय में आज भावनाओं का उठा पत्र लिखने वाले के पता किस ओर तो सबसे ऊपर सबसे ऊपर बाई और बाई और पत्र लिखकर पता लिखा जाता है कभी पतवार की ओर किस ओर घुमाने को कहता है तो कभी पतवार को किस ओर घुमाने को कहते हैं तो उसका जवाब आप, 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 आप किताब में से लिख लीजिए बिना सोचे काम करने से क्या होता है तो बिना सोचे काम करने से पछताना पड़ता है शास्त्री जी ने अपनी पढ़ाई क्यों छोड़ दी तो बापू से प्रभावित होकर शास्त्री जी ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी अंजार में किसकी समाधि है तो अंजार में जैसल तोरल की समाधि है जैसल तोरल मत बाटो इंसान को कविता में किन तो मंदिर मंदिर मस्जिद और गिरजाघर गिरजाघर की उल्लेख किया गया है अगर जो है उजाले को बंदी बनाते का क्या अर्थ है तो उजाले को बंदी बनाने का अर्थ है कि उजाले को बंदी बनाने का उसे अपने अधिकार में रखना उसको अपने अधिकार में रखना और बिजली की रोशनी अभी धनवानों के घरों में ही दिखाई देती है गरीबों की झोपड़ियों में नहीं उसका मतलब होता है शास्त्री के जीवन भर किसके आदर्श पर चलते रहे सो शास्त्री जी जीवन भर महात्मा गांधी तथा महात्मा गांधी अपने गांधी बापू और डॉक्टर भगवान दास डॉक्टर भगवान दास के आदर्शों पर चलते रहे जामे कुटुंब समाय का क्या अर्थ होता है तो हे प्रभु मुझे अधिक धन और संपत्ति नहीं चाहिए मुझे केवल इतना दीजिए जिसमें मेरा पूरा परिवार जिसमें मेरा पूरा परिवार अच्छी तरह से पेट भर सके अंदर में साहस तोलो का अर्थ क्या होता है तो इस अंदर में साहस तो लोग का अर्थ है कि तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है इसी कठन समय में ही मनुष्य को अपने आप को परखने को मौका मिलता है दोस्तों पांच प्रश्नों पूरा कर आग जाइए तमाम आवश्यकता अनुसार पत्र लिखा दोस्तों तो पत्र लेखन कीजिए तो यहाँ विभाग एक विभाग बे विभाग त्र विभाग चार विभाग पांच અલગ અલગ વિષય પર સમસ પ્રમાણે તમારા દરેકના પત્રલેખન અલગ અલગ હોય ગ્રીષ્મ છુટ્ટીઓમાં આપણે મિત્ર કો આમંત્રિત કરવા હેતુ પત્ર લિખીએ આપને हुई किसी યાત્રા તમે ક્યાંય બહાર ફરવા ગયા હોય તો એનું વર્ણન કરતો પત્ર લખો આપણે સ્કૂલ કી કિસી સમસ્યા કે બાર પ્રધાન આચાર્ય કો પત્ર લખો શાળામાં કોઈ પણ નાની પ્રશ્ન હોય કે મોટો પ્રશ્ન હોય એના બાબતમાં તમે એનો પત્ર લખી શકો છો છૂટ્ટી કે લઈ પ્રધાન અધ્યાપકો પત્ર કોઈ તમારે કોઈ કારણસર રજા લેવાની છે તમારે કોઈ કારણસર તમારા સ્કૂલ નથી જઈ શકો તમારા પ્રધાન અધ્યાપક એટલે આચાર્યને આ બાબતે તમે પત્ર લખી શકો છો સ્વાસ્થ્ય અધિકારી કો ગંદકી કે બાર શિક તમારા ફળિયામાં કે તમારા વિસ્તારમાં કે તમારા મોહલ્લામાં કોઈ પણ બાબતે કઈ ગંદકી થઈ છે તો એના બાબતે તમે સ્વાસ્થ્ય અધિકારીને એનો શિકાત કરતો પત્ર લખી શકો ગુજરાતીમાં ફકરો છે હું એનું ડાયરેક્ટ હિન્દી બોલું છું હિરણ નદી કશ્ચિમ કી તરફ સુરત દાદા વિદાય વિદા લે રહે સંધ્યા કે સમય પક્ષીઓ કી ટોલિયા આપણે ઘોસલો ઉડ રહી હે ભેંસો કૂંટ ઓર ગાયો સમૂહ આપણે માલિક કે ઘર કીર લૌટ રહ उस समय रिमझिम रिमझिम वर्षा शुरू हुई लोग असह गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे मात्र केवल मनुष्य ही नहीं पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे है आप जो लिए हिंदी में प्रजापति ने कहा देवता ही श्रेष्ठ है क्योंकि उन्होंने सहकार की भावना से आ, काम किया है खुद भी खाओ और दूसरों को भी खिलाओ यह उनकी विशेषता है उन्होंने समझदारी दिखाई सामने बैठे रहे और एक दूसरे के मुंह में लड्डू डालते रहे अभी तमने गुजराती में में पर हिंदी ट्रांसलेट कर लिए वरद राजा का अभ्यास शुरू हो गया है और अब उसकी भूख और उंग कहाँ गई है नींद कहा चली गई अः वो रात को देर तक पढ़ता है और सुबह सुबह पहले उठता है दिन भर भी एक भी क्षण व्यर्थ नहीं जाने देता गुरुजी और अन्य छात्र इस परिवर्तन को देखकर हैरान हो गए એ આગરનો પર વિભાગ ચારનો જોઈએ સર્જન અને વિનાશની વાત કરીએ તો સર્જન ઓન પ્રલય્ય પ્રાકૃતિક નિયમે પ્રકૃતિ કે প্রত্যেক તત્વમે सृष्टि ઓર પ્રલય કે શક્તિ ઓર સંભાવના હોતી હે જળ રૂપમે ભી જીવિત કહલાતા હે દુનિયા કા અધિકાંગ સંસ્કૃત કે નદી કે કિનારે વિકસિત હોતી હે ઓર જીવનદાય જલ સે હી बाढ़ ઓર વિનાશકારી આપદા આતી હે દોસ્તો હવે આવી રીતે તમે આ પાંચમા ફકરાન ઉપર તમે વિદ્યા વિનતી સોબે છે એનો પર તમે હિન્દીમાં ટ્રાન્સલેટ કરી શકશો અહિયાં જોઈએ રામ કે સાથ લક્ષ્મણજી ભી વન માં ગયે હવે દોસ્તો અહીંયા ખાસ વસ્તુ છે કે તમારે આપણે અહીંયા શું કરવાનું છે અવયવ છે એ આપણે શોધીને અવયવ છે ત્રીજામાં અરે ચોથામાં પીછે પાંચમામાં આજ વિભાગ બે ની અંદર જોઈએ વ નિર્ધન ફિર ભી છે તો એમાં આવશે ભી અરે ઓર કી અને ધીરે ધીરે વિભાગ ત્રણ ની વાત કરીએ તો બસ તુરંત પડી તો અહીંયા આવશે તુરંત અહીંયા અહીંયા આવશે આવશે સામે સામને આગળ વિભાગ ચાર ની વાત કરીએ તો વિભાગ ચાર ની અંદર અ આજ અહીંયા આવશે આજ અહીંયા આવશે જલ્દી અહીંયા આવશે અરે અને અહીંયા અચાનક અને અહીંયા ઓર વિભાગ પાંચ ની વાત કરીએ પેડકી નીચે ખડે થાય તો કે ધીરે ધીરે સાત બહુત અને ઓર તો દોસ્તો આજનું અહીંયા આપણું પેપર સંપૂર્ણ રીતે પૂરું થાય છે તમને આપણો વિડીયો કેવો ગમ્યો લાઈક કરજો નવા મિત્રો ખાસ ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરજો સૌને જય હિન્દ જય ભારત